बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम दोस्तों को हाफिज़ बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल में खुशामदीद करता हूँ। दोस्तों आज हमारा टॉपिक है यह चैनल 70 की मोटर बाइक है। इसके क्लच बॉक्स के मुतालिक जिस भाई की मोटर बाइक है उनका कहना है कि इसका क्लच प्लेट प्रेशर प्लेट हमने डलवाई है, उसके बाद इसके इंजन से शोर आना शुरू हो गया, टक टक का साउंड। मोटर बाइक को हमने स्टार्ट करना है, स्टार्ट करके इसका जो साउंड है वो सब दोस्तों के साथ शेयर करते हैं कि कौन सा साउंड है, किस तरह का साउंड है। दोस्तों ये चक्कर डक डक की आवाज़ है, इसके इंजन के अंदर आवाज़ आ रही है। ये दोस्तों मोटर बाइक को हमने बंद करना है, इसका सलेंसर फुटबार किक को हमने खोल लेना है। उसके बाद आप दोस्तों के साथ शेयर करते हैं, केस भी खोलेंगे, उसके साथ ये भी बताएं कि इसके अंदर कौन सा फॉल्ट है। जी दोस्तों फाइनल इसके जो क्लच केस के बोल्ट है इनको हमने खोल लेना है 8 नंबर टी रॉड के साथ। ये 8 mm के क्लच साइड केस के बोल्ट। उसके बाद क्लच आर्म को हमने प्रेस करना है। क्लच आर्म को जैसे ही हमने प्रेस करना है तो हमारा जो केस है ये बैर की तरफ आ जाएगा। जी दोस्तों ये हमारा क्लच केस है, केस को हमने साइड पे करना है। उसके बाद ये है क्लच थ्रू और क्लच बेरिंग। उसके बाद इसके टिक्की के जो 4 पेच हैं चौरस, इनको हमने खोल लेना है। दोस्तों ये चेक करें, इसका अंदर वाला जो बोल्ट है वो खुला हुआ है, ये चेक करें। क्लच बक्से की हालत चेक करें कि कितने इसके अंदर ऑपरेशन है, प्ले है, ये चेक करें। इसकी आवाज़ से डक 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 की। जी दोस्तों चौरस पेचकस के साथ ये जो चौरस पेच हैं इनको हमने खोल लेना है। तो ये 4 अदद क्लच बक्सा टिक्की के चौरस पेच हैं, ये क्लच बक्से का केस है टिक्की वाला, इनको हमने साइड पे करना है। उसके बाद दोस्तों ये चेक करें, इसका जो नट है ये बिल्कुल खुला हुआ है। सबसे पहले हमने इसके जो लॉक है इनको हमने साइड पे करना है। उसके बाद इसका बोल्ट भी हमने चेक करना है, लूज है तो हमने इसका जो बोल्ट है ये चेंज करना है। अगर इसका बोल्ट ठीक है, इस बोल्ट को हमने अच्छी तरह गोटी रॉड के साथ टाइट करना है। एक अदद पेचकस है, इसकी मदद से इसके जो लॉक हैं इनको हमने साइड पे करना है, क्योंकि ये बोल्ट हमने खोल लेना है। खोल के हमने इसको चेक करना है, अगर ये बोल्ट स्लिप है तो हमने बोल्ट इसका चेंज करना है लाजमी, क्योंकि ये आवाज़ करता है डक डक की। और इसके लाक पत्री को भी, जी दोस्तों ये इसकी लाक पट्टी है यानी पत्री है, ये इसका बोल्ट है, बोल्ट भी ठीक है। इस बोल्ट को हमने अच्छी तरह टाइट करना है, टाइट करके चेक कर लेते हैं। ये इसकी पत्री है, इसको हमने अच्छी तरह बिठाना है। ये 70 का प्लग पन है और हैमर के साथ हल्का सा हमने इसको पंच करना है ताकि ये जो पत्री है अपने फेस के अंदर अच्छी तरह बैठ जाए। गोटी रॉड के साथ दोस्तों इस बोल्ट को हमने अच्छी तरह टाइट करना है ताकि ये जो साउंड आ रही थी डक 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 की वो ख़त्म हो जाए। गोटी रॉड है, इसके साथ इस क्लच बक्से का जो बोल्ट है इसको हमने अच्छी तरह टाइट करना है। इसको हमने पंच कभी भी नहीं करना। और दूसरे नंबर पे ये जो कट है, कट के बराबर ये लॉक होना बहुत ज़रूरी है। ये अक्सर दोस्त इसको बराबर नहीं करते, ये इसको बराबर करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि बराबर करके इसका जो लॉक है इस लॉक को हमने क्लोज करना है, एक लॉक को इस कट के अंदर। यहाँ पर ये चेक करें, ये जो क्लच बक्से का बोल्ट है ये लॉक हो चुका है, ये कभी भी आवाज़ नहीं करेगा और खुलेगा भी नहीं। अक्सर दोस्त ये चीज़ चेक नहीं करते। ये जो क्लच बक्से का बोल्ट है ये यहाँ पर लॉक हो चुका है, इंशाल्लाह ना इसकी साउंड आएगी ना ही ये बोल्ट खुलेगा। दोस्तों ऐसे मैकेनिक से मेरी गुजारिश है कि खुद आप काम किया करें, काम चेक करके किया करें। ये जिस तरह साउंड आ रही थी, इस साउंड की वजह से इसका जो क्लच बॉक्स था ये खुल जाता, इसका खुल जाता तो ये इसका जो केस होता है ये भी टूट सकता था, टूट जाता, और उसके बाद इसका जो और इंजन के पार्ट्स होते हैं वो भी ख़राब हो सकते हैं। जी दोस्तों ये जो लॉक वाला मामला था, बोल्ट वाला मामला था, वो बिल्कुल ओके हो चुका है। उसके बाद ये इसका केस है क्लच बॉक्स का। उसके बाद इसके 4 अदद चौरस पेच हैं, इनको हमने फिट करना है। तो क्लच बॉक्स के चौरस पेच अच्छी तरह टाइट करने के बाद इसकी प्ले चेक करें। ये चेक करें बिल्कुल भी इसके अंदर प्ले नहीं है, वाल बराबर भी इसके अंदर प्ले नहीं है।
और प्ले होनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि ये जो इसके अंदर प्ले थी वो क्लच का जो बोल्ट था, क्लच बक्से वाला बोल्ट खुला हुआ था, उसकी वजह से इसके अंदर बहुत प्ले थी और बहुत इसके अंदर साउंड भी थी, शोर था डग डग का, वो इंशाल्लाह ख़त्म हो चुकी है। फाइनल इसका जो क्लच बैरिंग है और ऑयल थ्रू है, इनको हमने फिट करना है। ये इसका क्लच बैरिंग है, क्लच बैरिंग को भी हमने चेक कर लेना है, इसका जो बैरिंग है वो ठीक है। उसके बाद इसका जो क्लच थ्रू है यानी ऑयल थ्रू, इसको हमने फिट करना है, ये बैठ चुका है। उसके बाद इसका जो साइड का जैन है केस वाला, इसको भी हमने चेक कर लेना है, इसका जैन ठीक है। फाइनल इसका जो केस है, इस केस को हमने फिट करना है। ये चेक करें दोस्तों, ये इसका जो केस है वो अपने फेस के अंदर अच्छी तरह बैठ चुका है। उसके बाद इसके 8 mm के बोल्ट है, इनको हमने फिट करना है। जी दोस्तों, इसका जो बड़ा बोल्ट है सबसे बड़ा, वो हमने यहाँ पर क्लच केबल लगती है उसी के साथ हमने फिट करना है, और दूसरे नंबर वाला दूसरे नंबर पे यहाँ पर, और तीसरा जो है वो इस साइड से यहाँ पर। बाकी इसके जो बोल्ट हैं वो सेम है, एक जैसे हैं, जहाँ पर आप चाहे इनको फिट कर सकते हैं। सबसे पहले इसके जो बोल्ट हैं 2 अदद आमने सामने वाले, इनको हमने टाइट करना होता है। इसके साथ ये होता है, इसका जो जैन होता है वो अच्छी तरह बैठ जाता है अपनी फेस के अंदर। उसके बाद जो आप चाहें इनके जो बोल्ट हैं इनको हम टाइट कर सकते हैं, और कोशिश किया करें इनके जो बोल्ट होते हैं बराबर ही टाइट करें। उसके साथ यही फ़ायदा होता है, जैन होता है जो वो अपने फेस के अंदर अच्छी तरह बैठ जाता है, लीकेज की मामला जो होता है वो ख़त्म हो जाता है। क्लच साइड केस के जो बोल्ट है इनको हमने अच्छी तरह टाइट करना है। उसके बाद इसकी जो किक है, सलेंसर है, फुटबार है, इंजन ऑयल है, ये चीज़ें हम कंप्लीट करके फाइनल आप दोस्तों के साथ इसका जो साउंड होगा वो इंशाल्लाह शेयर करेंगे। मुकम्मल फिटिंग करने के बाद बाइक को हमने स्टार्ट करना है। स्टार्ट करके इसका साउंड है वो हमने सुन लेना है, अच्छा साउंड है इसका। बाइक को हमने बंद करना है। दोस्तों यही तरीका है, ये जो मैं साउंड आपको आप दोस्तों के साथ शेयर की थी, ये साउंड थी क्लच बक्से के, जिसका जो बोल्ट था उसकी बोल्ट खुला हुआ था। इसके क्लच बक्से के अंदर बहुत ज़्यादा लूजिंग थी, वाइब्रेशन थी, इसकी वजह से इसकी जो टक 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 डक डक की आवाज़ आ रही थी वो इसकी आवाज़ थी क्लच बॉक्स की। जी दोस्तों, ये बाइक का जो साउंड है बिल्कुल ओके हो चुका है। ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल को भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके।